हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपके साथ सर्दी और जुकाम के बारे में जो मैंने सिरप बनाई है उसकी प्रोसेस है, कैसे बनाते हैं वो शेयर करना चाहती हूँ। वैसे अभी बारिश का मौसम चल रहा है तो सर्दी जुकाम कॉमन है, तो इसलिए मैंने एक घर पे सिरप बनाई है। वो कैसे बनाते हैं वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। इस सिरप को लेने से आपको सर्दी जुकाम में काफ़ी राहत मिल सकती है। सिरप बनाने के लिए आपको चाहिए आधा चम्मच हनी के साथ 2 इलायची। मैंने इस 2 इलायची को कूट लिया है। फिर मैं इसमें डालूंगी इलायची को डालना है थोड़ी सी नींबू की बूंदें।